الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين صدق الله العظيم معزز سامعین کرام حاضرین مجلس نوجوان دوستوں اور بزرگوں ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اور آج ربیع الاول کی ایک تاریخ ہے یہ مہینہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور وفات دونوں کا مہینہ ہے تمام علماء تمام مؤرخین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت ہے اور آپ کی جو وفات ہے وہ اسی مہینے میں ہے البتہ ولادت اور وفات کی تاریخوں میں اختلاف ہے وفات کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ آپ کی جو وفات ہے وہ 12 ربیع الاول کو ہے اور آپ نے بھی بچپن سے یہی سنا ہوگا کہ 12 وفات ہی تو سنا ہے یا 12 ولادت سنا ہے کیا سنا ہے آپ نے 12 وفات 12 ولادت تو نہیں سنا ولادت کے معنی آتا ہے پیدا ہونا اور وفات کے معنی آتا ہے فوت ہونا دنیا سے رخصت ہونا نبی علیہ الصلوۃ والسلام 12 ربیع الاول کو سن 11 ہجری میں آپ اس دنیا سے عالم دنیا سے عالم برزخ کی طرف کوچ کر گئے وہ کون سی تاریخ تھی وہ 12 ربیع الاول کی تاریخ تھی اور یہی مشہور قول ہے علماء کے نزدیک یہی مشہور قول ہے کہ آپ کی جو وفات ہے وہ 12 ربیع الاول کو ہے البتہ آپ کی ولادت کی تاریخ میں تین قول ملتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ولادت ہے اس کے بارے میں مؤرخین کے وہاں تین قول ملتے ہیں 2 ربیع الاول 8 ربیع الاول اور 9 ربیع الاول کتنے قول ملتے ہیں تین قول ملتے ہیں یعنی تین الگ الگ قول ہیں علماء کرام کے مؤرخین کے سیرت نگار کے جنہوں نے سیرت پر کتابیں لکھی ہیں بعض نے یہ کہا ہے کہ آپ کی جو ولادت ہے 2 ربیع الاول کو ہے بعض نے یہ کہا کہ آپ کی جو ولادت ہے وہ 8 ربیع الاول کو ہے بعض نے کہا کہ آپ کی ولادت جو ہے 9 ربیع الاول کو ہے لیکن ان میں سے جو راجح قول ہیں سب سے زیادہ جس قول کی طرف علماء کا رجحان ہے وہ 9 ربیع الاول کا ہے اکثر مؤرخین نے آپ کی جو ولادت ہے وہ 9 ربیع الاول کو ثابت کی ہے بعض نے 8 کو بھی کہا ہے لیکن اکثر علماء کا جمہور علماء کا اس بات پر فیصلہ ہے کہ آپ کی جو ولادت ہے وہ 9 ربیع الاول کو ہے اور جو ماہر فلکیات ہوتے ہیں انہوں نے بھی اس بات کو ثابت کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت ہے وہ 9 ربیع الاول کو ہے لیکن 12 ربیع الاول کو کسی بھی اعتبار سے آپ کی ولادت کا دن بیٹھتا ہی نہیں ہے کتنے بھی کیونکہ دیکھیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ولادت تھی پیر کا دن تھا صبح صادق کا وقت تھا اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے کہ آپ کی ولادت ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں پیر کے دن ہوئی ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں صبح صادق کے وقت میں ہوئی ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں اختلاف آپ کی ولادت کی تاریخ میں ہے آپ کی ولادت کی تاریخ میں ہے اور تاریخ میں 2 ربیع الاول 8 ربیع الاول 9 ربیع الاول تین قول ہیں لیکن ان تین قولوں میں سب سے زیادہ جو ترجیح دی ہے سب سے زیادہ جو صحیح مانا گیا ہے وہ 9 ربیع الاول کا قول ہے وہ 9 ربیع الاول کا قول ہے اور جو ماہر فلکیات ہوتے ہیں انہوں نے اس بات کو ثابت کیا ہے کہ 9 ربیع الاول کو کیا ہے کون سا دن پڑتا ہے
पीर का दिन पड़ रहा है, अगर चांद को किसी चांद को 29 का लगाएं, किसी को 30 का लगाएं, इस तरीके से उन्होंने हिसाब लगाकर पिछले 1400 साल का हिसाब लगाकर इस बात का साबित किया है कि आपकी विलादत 9 को भी बैठ सकती है, 8 को भी बैठ सकती है, 2 को भी बैठ सकती है, लेकिन 12 तारीख में आपकी विलादत का कोई चांस ही नहीं है, कोई चांस नहीं। क्यों? क्योंकि 12 रबीउल अव्वल के दिन पीर का दिन बैठता ही नहीं है। अगर पिछले 1400 साल का हिसाब लगाया जाए तो 12 तारीख में पीर का दिन बैठता ही नहीं है। तो इससे पता ये लगा कि आप अलैहिस्सलाम की जो विलादत है वो 9 रबीउल अव्वल को है या 8 को है या 2 को है, लेकिन आपकी विलादत 12 में किसी भी सूरत में नहीं है। आपकी विलादत 12 में किसी भी सूरत में नहीं है। मैं बहुत ही अहम मसला आपको समझाने जा रहा हूँ, क्योंकि देखिए, और हमने भी, आपने भी बचपन से एक ही बात सुनी होगी कि 12 वफात, यही सुना होगा, किसी ने ये नहीं सुना होगा कि 12 विलादत। पानी देना, थोड़ा पानी लेकर आऊँ। तो 12 वफात क्यों मशहूर हुआ? इस वजह से मशहूर हुआ कि आपकी वफात 12 रबीउल अव्वल को हुई थी। अगर आपकी विलादत 12 को होती तो क्या मशहूर होता? 12 विलादत मशहूर होता कि 12 तारीख में आपकी विलादत हुई है। 12 तारीख में आपकी वफात हुई है, इसी वजह से पूरे बर्र सगीर में, पूरी दुनिया के अंदर 12 वफात का लफ्ज़ मशहूर है और हर एक की ज़बान पर 12 वफात ये रटा हुआ है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि नबी अलैहिस्सलाम की जिस दिन विलादत है उस दिन कोई खुशी क्यों नहीं है? हालांकि मैं इस पर बाद में बहस करूंगा कि आया नबी की विलादत पर खुशी मनाना या नबी की विलादत पर जुलूस निकालना या इसी तरीके से नबी की विलादत पर और दूसरे काम अंजाम देना जो शरीयी तौर पर जायज़ हैं या नाजायज़ हैं, उन कामों करना, उस पर मैं बाद में बात करूँगा। असल पहली बात तो यहाँ से शुरू होती है कि अगर जुलूस निकालना जायज़ है, अगर आपकी विलादत पर खुशी मनाना जायज़ है, तो फिर आपकी विलादत वाले दिन क्यों खुशी नहीं मनाई जा रही है? सवाल तो ये होता है ना कि अगर, हालांकि हमारा मानना ये है कि नबी की मोहब्बत क्या है, नबी की मोहब्बत क्या है, नबी की इताअत, नबी की मोहब्बत का मफहूम क्या है, नबी की इताअत। एक इंसान किसी इंसान की मोहब्बत का दावा करे लेकिन उसकी इताअत ना करे, तो आप क्या कहेंगे? ये इंसान क्या है, इसे मोहब्बत नहीं है, इस इंसान को मोहब्बत नहीं है। मिसाल के तौर पर कोई औलाद ये कहे कि मुझे अपने बाप से मोहब्बत है, मुझे अपने बाप से मोहब्बत है, और बाप कहता है कि बेटा ये काम कर लो, और बेटा उस काम को नहीं करता है। एक इंसान ये दावा करे कि मुझे अपने बाप से मोहब्बत है, और बाप किसी काम का हुक्म करे कि बेटा आपको सुबह ये करना है, शाम को ये करना है, और ऐसा काम करना है, वो कहता है मोहब्बत तो है लेकिन बात नहीं मानूंगा, मोहब्बत तो है लेकिन बात नहीं मानूंगा, तो आप क्या कहेंगे भाई? आप क्या कहेंगे? बिल्कुल ईमानदारी से फैसला करना। आप ये कहेंगे इसे बाप से मोहब्बत नहीं है, इसे बाप से मोहब्बत नहीं है। एक कोई भी इंसान है, एक शागिर्द है, और वो ये कहता है कि मुझे अपने उस्ताद से मोहब्बत है। उस्ताद कहता है बेटा आपको ये काम करना है, शागिर्द कहता है नहीं ये काम नहीं करूँगा लेकिन मोहब्बत है मुझे, तो आप कहेंगे भाई इसका दावा झूठा है। इसका दावा क्या है? झूठा है। ये ज़बान से तो कह रहा मोहब्बत है लेकिन इताअत नहीं कर रहा है। बाप ने कहा बेटा ज़रा ऐसा काम करना, वो कहे नहीं भाई मैं काम नहीं कर रहा हूँ। बाप ने कहा बेटा गिलास पानी पिलाना, कहे नहीं पिलाऊंगा। आपको मोहब्बत है? हाँ मोहब्बत है। ये कैसी मोहब्बत है भाई? भाई मोहब्बत का मतलब समझते हैं क्या है? मोहब्बत का इताअत, यानी कॉमन सेंस की बात है। मोहब्बत का मतलब क्या होता है? इताअत। अगर आपका बच्चा नाफरमानी करता है, आपकी बात नहीं मानता, तो आप क्या कहेंगे? यार इस बच्चे को मोहब्बत नहीं है। और जो बच्चा आपकी इताअत करता है, आप कहेंगे ये मेरा बच्चा बहुत मोहब्बती है। माँ बाप कहते हैं ना ये जो बच्चा है मेरा ये बहुत मोहब्बती है। क्यों कहते हैं? बस वो क्या है? मोहब्बत का। अब्बू जान आपसे बड़ी मोहब्बत है, अम्मी जान आपसे बड़ी मोहब्बत है, बात नहीं मानता, सुबह निकलता शाम में घर आता है, माँ बाप ने पूछा है फालतू मत बोलना मुझसे,
फिर आप ये कहेंगे इमाम साहब ये बच्चा बड़ा मोहब्बती है, कहेंगे इमाम साहब ये बच्चा बड़ा नालायक है, ये तो हमारी सुनता ही नहीं है, इसे तो अपने माँ बाप से लगाओ नहीं, यही तो कहेंगे क्या आप? ये फिर भी ये कहेंगे कि बच्चा हमारा बड़ा मोहब्बती है? ज़ोर से बोलें भाई, क्या कहेंगे? मोहब्बत ही नहीं है। तो इससे पता ये लगा कि मोहब्बत का मतलब क्या है, मोहब्बत का मतलब क्या है? बोले भाई बोले, बात समझ नहीं आ रही है? मोहब्बत का मतलब है इताअत, मोहब्बत का मतलब है फरमाबरदारी, मोहब्बत का मतलब है उसकी बातों को मानना और फॉलो करना। अच्छा एक सवाल मैं आपसे और करूँगा। अच्छा ये बताइए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ही मैं क्या है संजीदगी के साथ और बहुत ही सादे लफ्ज़ों में, मैं इल्मी गुफ्तगू नहीं कर रहा हूँ, मैं बहुत ही सादे लफ्ज़ों में आपको समझाना चाह रहा हूँ कि नबी की मोहब्बत का मतलब क्या है। और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है जो बिल्कुल क्या है बिल्कुल खाली जहन होकर सुनेगा इंशाल्लाह वो समझ जाएगा कि नबी की मोहब्बत का मतलब क्या है। एक सवाल आपसे और करना है। अच्छा ये बताइए, नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत सहाबा को ज़्यादा थी या हमें ज़्यादा है? नबी अलैहिस्सलाम से सहाबा को मोहब्बत ज़्यादा थी या हमें ज़्यादा थी? अल्लाह के नबी के जो सहाबा थे वो नबी से ज़्यादा इश्क करते थे या हम ज़्यादा इश्क करते हैं, बताइए? सहाबा को ज़्यादा इश्क था। क्यों? क्योंकि हमने वाक़यात पढ़े, कुरान पढ़ा, कुरान खुद कह रहा है इस बात को, कुरान खुद कह रहा है इस बात को कि नबी अलैहिस्सलाम के जो सहाबा हैं वो अपने नबी पर जान निछावर करते थे, अपनी अपना माल, अपनी जान, अपनी औलाद, सब कुछ उन्होंने नबी के हुक्म के आगे कुर्बान कर दिया। नबी ने कह दिया भाई जिहाद में चलना है, चलना है। एक सहाबी रसूल, देखिए उनकी इताअत वहाँ ये नहीं था कि जहाँ नबी से मोहब्बत नबी की मानेंगे नहीं, ये नहीं था, वहाँ इस दर्जे इताअत थी कि नबी अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया ए लोगो उहद का मैदान तैयार है, आओ जिहाद के लिए। एक सहाबी हैं हंजला रज़ी अल्लाह तआला, उनकी आज ही शादी हुई थी, हंजला उनकी शादी हुई थी और वो शबे ज़ुफाफ़ मना रहे थे अपनी बीवी के साथ में, सुबह के वक्त में ऐलान हो गया कि आओ मैदान जिहाद में। तो जैसे ही ये आवाज़ उनके कानों में पड़ी, ये आवाज़ उनके कानों में पड़ी तो उन्होंने इस बात को गवारा नहीं किया कि मैं ताखीर करूँ, यानी इस बात को गवारा नहीं किया कि नबी का हुक्म आए और मैं किसी और काम में लग जाऊँ, फौरन बग़ैर गुस्ल किए हुए, हालांकि उन पर गुस्ल फ़र्ज़ था, बीवी से मुलाकात की थी, गुस्ल फ़र्ज़ था, लेकिन उन्होंने सोचा मैं गुस्ल करूँगा, टाइम वेस्ट होगा, नबी की इताअत करने में ताखीर हो जाएगी, लेट हो जाएगा, देर हो जाएगी। फौरन जैसे ही नबी ने क्या है ये ऐलान करवाया कि ए लोगों जिहाद का मैदान तैयार है, हंजला क्या है मैदान जिहाद में चले गए और आखिरकार लड़ते हुए शहीद हो गए उहद के मैदान में, लड़ते हुए उहद के मैदान में शहीद हो गए। और क्योंकि शरई मसला ये है कि अगर कोई बंदा मैदान जिहाद में शहीद होगा उसको गुसल नहीं दिया जाएगा, ये शरई मसला, अगर वो पाक है उसे गुसल नहीं दिया जाएगा, उसे उन्हीं कपड़ों में उन्हीं ज़ख्मों के साथ क्या है कब्र में दफना दिया जाएगा, ताकि कल क़यामत के दिन वो शहीद उन्हीं ज़ख्मों के साथ अल्लाह की अदालत में पेश होगा और कहेगा ऐ मेरे रब मैं क्या है मैं तेरी राह में शहीद हुआ था, इन ज़ख्मों के साथ मैं शहीद हुआ था। ये शरई मसला है, जो भी सहाबा शहीद होते थे बग़ैर गुस्ल के उनको दफनाया जाता था, लेकिन हंजला रज़ी अल्लाह तआला क्योंकि नापाक थे, अब नापाक है तो गुस्ल दिलाना ज़रूरी है, तो सहाबा हंजला को फरिश्ते क्या हैं आसमानों पर ले गए और जिब्रील अमीन ने उनको क्या गुस्ल दिया, जिब्रील अमीन ने उनको गुस्ल दिया। नबी अलैहिस्सलाम ने तलाश किया तो हंजला नज़र नहीं आ रहे, जिब्रील अमीन आए और उन्होंने बताया नबी अलैहिस्सलाम से घबराने की ज़रूरत नहीं है, हंजला क्या है उनको सोने और चांदी के बर्तनों में क्या है उनको गुस्ल दिया जा रहा है। जब हंजला बिन सफ़वान की लाश उनको नबी अलैहिस्सलाम को मिली तो देखा बालों से पानी टपक रहा है, बालों से पानी टपक रहा है, इससे पता ये लगा कि उनको क्या फ़रिश्तों ने गुस्ल दिया था। तो ये क्या है, ये नबी के सहाबा हैं, नबी ने आवाज़ दी, आवाज़ दिलवाई, फौरन क्या बीवी को बच्चों को छोड़कर क्या मैदान में आ गए। और आज तो इससे पता ये बात लग गई कि नबी के जो सहाबा हैं वो नबी से ज़्यादा मोहब्बत करते थे, हम उतनी मोहब्बत कर ही नहीं सकते हैं, इतनी मोहब्बत कर ही नहीं सकते हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम के जो सहाबा हैं उन्होंने मोहब्बत का क्या मतलब समझा था, मोहब्बत का मतलब क्या समझा था, इताअत, क्या समझा था, इताअत। उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की तालीम को फॉलो किया, नबी के लिबास को फॉलो किया,
नबी की शबाहत को फॉलो किया, नबी के चेहरे पर दाढ़ी थी, तमाम सहाबा के चेहरे पर दाढ़ी थी, नबी जिस लिबास को पहनते थे सहाबा उस लिबास को पहनते थे, नबी पगड़ी बांधते थे सहाबा पगड़ी बांधते थे, नबी मिसवाक करते थे सहाबा मिसवाक करते थे, नबी खुशबू लगाते थे सहाबा खुशबू लगाते थे, हर मामले में नबी ने यह कहा मेरी आँखों की ठंडक नमाज में है, तमाम सहाबा नमाज का विर्द करते थे, कुरान की तिलावत करते थे। लेकिन आज हमारा हाल ये है, हम ये कहते हैं कि हमें नबी से मोहब्बत है लेकिन हम नबी की इताअत नहीं करते, हमें नबी से मोहब्बत है नबी की इताअत नहीं करते। अब ये बात अब यहाँ देखिए कि नबी अलैहिस्सलाम के जो सहाबा हैं उनकी ज़िंदगी में क्या है, 12 रबीउल अव्वल का महीना हर साल आया होगा यकीनन, क्योंकि इस रूए ज़मीन पर 100 साल तक सहाबा रहे हैं। पहली जो सदी है सन 99 हिजरी या 101 हिजरी में आखिरी सहाबी जो फुज़ैल नामी है गालिबन उनका इंतकाल हुआ है, यानी पहली जो सदी है आज ये 15वीं सदी चल रही है उसके चांद की तारीख के अतबार से, वैसे अंग्रेज़ी तारीख के अतबार से तो 21वीं सदी है लेकिन चांद की तारीख के अतबार से 15वीं सदी चल रही है। पहली जो सदी थी उस पूरी सदी का जो ज़माना था वो सहाबा का ज़माना था, यानी सहाबा के ज़माने में 12 रबीउल अव्वल का महीना कई मरतबा आया, सैकड़ों मरतबा आया, लेकिन आप पूरी सहाबा की तारीख में ये नहीं दिखा सकते हैं कि किसी सहाबी ने जुलूस निकाला हो, किसी सहाबी ने क्या हलवे बांटे हो, किसी सहाबी ने बिरयानी बांटी हो, किसी सहाबी ने क्या है बिरयानी और कौरमे खाए हों। ये नबी की मोहब्बत है, साल में एक दिन आया और आपने 12 वफात के दिन क्या बिरयानी बनाई, कौरमा बनाया, जुलूस निकाला, नबी की नमाजों को क्या बालाए ताक में रख दिया, सुबह जुलूस में निकले और शाम तक क्या है उसमें क्या है डिस्को भांगड़ा कर रहे हैं और उल्टी सीधी हरकतें कर रहे हैं और नारे लगा रहे हैं, और जोहर की नमाज भी गई, असर की नमाज भी गई और मगरिब की भी गई, नमाज कुछ नहीं। तो भैया कौन सी मोहब्बत है भाई, कौन सी मोहब्बत है, ये तो ऐसा होगा मारे घुटना फूटे सर, मोहब्बत का दावा है लेकिन नबी की नमाज़ के साथ ये सलूक कि ज़हर की नमाज़ भी गई, असर की नमाज़ भी गई, मगरिब की नमाज़ भी गई, नबी तो ये कह रहे हैं कि मेरी आँखों की ठंडक नमाज में है, और यहाँ क्या है नमाज़ छोड़कर क्या है नमाज छोड़कर नबी के उस तोहफे को ठुकराया जा रहा है जो अल्लाह ने अपने पास बुला कर दिया था, अल्लाह ने अपने पास बुलाया और वहाँ नमाज का तोहफा नबी को सौंपा गया। तो ये कौन सी मोहब्बत है, ये मोहब्बत आप कहाँ से लेकर आए, ये मोहब्बत का तरीका आपको किसने सिखलाया। अगर आपको मोहब्बत सीखनी थी तो आप कुरान खोलते, अगर आपको मोहब्बत सीखनी थी आप हदीस को पढ़ते, और अगर आपको मोहब्बत सीखनी थी सहाबा की ज़िंदगी को देखते कि नबी से सहाबा ने कैसी मोहब्बत की है, क्योंकि मेरे नबी ने इरशाद फरमाया ये जो मेरे सहाबा हैं ये तुम्हारे लिए क्या है मशअले राह हैं, ये सहाबा तुम्हारे लिए आइडियल हैं, सहाबा को अपना लो, सहाबा की ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी का आइडियल बना लो, तुम कामयाब हो जाओगे। तो अगर तुम्हें मोहब्बत सीखनी थी तो सहाबा से सीखते, और ये देखते कि 12 रबीउल अव्वल का महीना सहाबा की जिंदगी में आता था, 9 रबीउल अव्वल भी आता था, 12 रबीउल अव्वल भी आता था, तो सहाबा ने क्या उस दिन जुलूस निकाला था, क्या सहाबा ने उस दिन बिरयानी बनाई थी, क्या सहाबा ने उस दिन कौरमा बांटा था, या सहाबा ने उस दिन क्या शीरीनी तकसीम की थी, या सहाबा ने नमाजें पढ़ी थी, या नबी की इताअत की थी, नबी की सीरत बयान की थी, या नबी की सीरत को अपनी जिंदगी में अप्लाई और लागू किया था। ये तरीक़े हमारे वहाँ गैरों से आए हैं, ये तरीक़े हमारे वहाँ कहाँ से आए हैं, गैरों से आए हैं। हमारा जो मज़हब है ना, मज़हब इस्लाम शरीयत मुहम्मदी, ये साल में एक दिन का मज़हब नहीं है ईसाइयों की तरह कि क्रिसमस डे का क्या मतलब है, वो हज़रत ईसा की पैदाइश मनाते हैं, हालांकि 25 दिसंबर को हज़रत ईसा की पैदाइश नहीं है, और यही सीन यहाँ पर हो रहा है, यही सीन यहाँ पर हो रहा है। 25 दिसंबर, आप पूरी दुनिया की तारीख पढ़ लीजिए, ये लिखा है मौरखी ने कि 200 साल के बाद ईसाइयों ने एक मीटिंग करी कि भाई ऐसे तो लोग नबी को याद नहीं करते हैं, ऐसा करो कोई एक दिन तय कर लो जिसको हम अपने हज़रत ईसा की विलादत का दिन मानेंगे, और उस दिन क्या है हम हज़रत ईसा को याद किया करेंगे, उनकी सीरत को बयान करेंगे। कोई भी नई चीज़ जब शुरू होती ना वो अच्छे तरह से शुरू होती है, लेकिन बाद में धीरे धीरे उसमें क्या चीज़ें अपडेट होती हैं। जैसे जुलूस पहले निकलता था, पहले बहुत सादगी से निकलता था, इसमें धीरे धीरे चीज़ें, अब इसमें डीजे भी अपडेट हो गए, इसमें क्या ऊपर से लोग क्या खाना फेंक रहे हैं और ऊपर से फेंक फेंक के चीज़ें देते हैं, इसमें नई नई चीज़ें अपडेट हो रही हैं, और आने वाले वक्त में पता नहीं क्या क्या चीज़ें अपडेट होने वाली हैं। तो इसी तरीके से ईसाइत के वहाँ 25 दिसंबर के दिन ये तय हुआ कि हज़रत ईसा का यौम विलादत मनाएंगे, और इस दिन क्या हज़रत ईसा की सीरत को बयान करेंगे, हज़रत ईसा के वाक़ात को बयान करेंगे, उनकी विलादत का वाक़ा, उनके अखलाक, उनके किरदार को बयान करेंगे। धीरे धीरे चीज़ें अपडेट होनी शुरू हुई, उसमें डिस्को आया, उसमें नाच आया,
आया, उसमें गाना आया। आज 25 दिसंबर का हाल ये है, मुअर्रिखीन और अहले इल्म ये लिखते हैं कि 25 दिसंबर को जितनी शराब पी जाती है पूरी दुनिया के अंदर, उतनी शराब पूरे साल में नहीं पी जाती है। बाकायदा वो क्या है, 25 दिसंबर को क्रिसमस डे को सेलिब्रेट करते हैं, जिनाकारी करते हैं, शराब पीते हैं, डिस्को करते हैं और खूब सारे अय्याशी के सामान करते हैं, और क्या है, नबी की विलादत के नाम पर, नबी की विलादत के नाम पर। तो देखिए कोई ये जो चीज़ें हैं साल में एक दिन, आज मुसलमान उसी तर्ज पर जा रहे हैं। वो क्या है, हफ्ते में एक दिन इबादत का होता है ईसाइयों को, हाँ हफ्ते का दिन सैटरडे, और यहूदियों को वहाँ संडे का दिन मोतबर होता है, नहीं नहीं ईसाइयों को वहाँ संडे का दिन और यहूदियों को वहाँ सनीचर का दिन, यौम सब्त का जिक्र है कुरान में, और मुसलमानों का जुमे का दिन बड़ा दिन है। तो आज बिल्कुल अल्लाह के नबी ने जो इशारत फरमाया था, मेरी उम्मत क्या यहूद के नक्शे कदम पर चलेगी, आज हम वही नक्शे कदम पर हैं। साल में हमने एक दिन तय कर लिया, एक दिन क्या अपने नबी को याद कर लेंगे, जुलूस निकाल देंगे जो हमसे हो जाए कर लेंगे, और क्या हर जुमे में क्या अपने अल्लाह को याद कर लेंगे, और बाकी पूरे 24 घंटे क्या हैं, मन मर्जी की ज़िंदगी गुजारेंगे, और फिर क्या है, हम ये कहलाएंगे मैं हम आशिक़े रसूल हैं, हम तो क्या है नबी से सच्ची मोहब्बत करते हैं। ऐसी मोहब्बत की ना तो नबी को ज़रूरत है ना अल्लाह को ज़रूरत है, जैसी मोहब्बत हम और आप करना चाहते हैं कि हफ्ते में एक दिन अल्लाह को याद कर लिया, साल में एक मरतबा नबी को याद कर लिया, हफ्ते में एक दिन अल्लाह को याद कर लिया, साल में एक दिन नबी को याद कर लिया, ऐसी मोहब्बत की ज़रूरत नहीं थी। ये मोहब्बत आपने ईसाइयों से सीख ली है, ये मोहब्बत आपने यहूदियों से सीख ली है, ये मोहब्बत आपने गैरों से सीखी है। अगर आप सहाबा से मोहब्बत सीखते तो आपकी जो ज़िंदगी है, आपकी जो बॉडी है, वो पूरी नबी की सुन्नत के मुताबिक होती। देखिए सहाबा नबी के लिबास को, नबी के किरदार को, नबी के कैरेक्टर को, नबी की शबाहत को इस दर्जे इख्तियार करते थे कि जब सहाबा नबी के साथ बैठते थे तो कोई ये पता नहीं लगा सकता था कि इनमें मोहम्मद कौन है। ऐसा बिल्कुल एक जैसा लिबास, एक जैसे कपड़े, एक जैसी चाल ढाल। कितने वाकयात हदीस में ऐसे हैं कि गांव से लोग आते हैं नबी से मिलने के लिए, अय्युकुम मोहम्मद, तुम में से मोहम्मद कौन है, यानी वो सहाबा इस तरीके से नबी के साथ बैठे होते थे घुल मिलकर, उन्हें ये। और नबी का ख़ास मामला यह था, अल्लाह के नबी अपनी कोई इम्तियादी शान नहीं बनाते थे, आप सहाबा के दरमियान मिलजुल कर बैठते थे, तो कोई आने वाला नया आदमी अननोन पर्सन जब आता तो ये नहीं पहचानता कि इनमें से नबी कौन है और नबी के ग़ुलाम कौन है, नबी कौन है, नबी के मुहिब कौन है। इस दर्जे उन्होंने अपनी शक्ल व शबाहत को, अपनी अपने किरदार को नबी जैसा बना लिया था, तो उन्हें पूछना पड़ता अय्युकुम मोहम्मद, तुम में से मोहम्मद कौन है, तुम में से नबी कौन है। तो ये हाल था। लेकिन आज हमारा हाल क्या है, आज हमारा हाल क्या है, आज हमने ना तो नबी के लिबास को इख्तियार किया, ना नबी जैसा अपना चेहरा बनाया, ना नबी का किरदार अपनाया। अगर आपको नबी से मोहब्बत है तो आपका सोना नबी के सोने के मुताबिक हो, आपका जागना नबी के जागने के मुताबिक हो। क्या है नबी अलैहिस्सलाम के सोने का तरीका क्या था, नबी के जागने का तरीका क्या था, नबी के खाने का तरीका क्या था, नबी के वहाँ शादी ब्याह कैसे होते थे, गमी और खुशी कैसे होते थे, क्या नबी ने हमें नमाज का तरीका सिखलाया है, नबी ने हमें तिजारत का तरीका सिखलाया है, नबी ने हमें ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखलाया है। अगर आपको नबी से मोहब्बत है तो आप क्या हैं, 24 घंटे की ज़िंदगी को फॉलो करें, आप तिजारत क्या हैं नबी के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक करें, आप शादी ब्याह नबी के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक करें, आपका सोना, आपका जागना, आपका उठना, आपका बैठना, आपका किरदार, आपकी गुफ्तार, आपकी रफ्तार, आपकी चाल, सब कुछ क्या है नबी के बताए हुए तरीके के मुताबिक हो, या नबी से मोहब्बत है। क्या ये मोहब्बत है नबी से कि आप क्या हैं, साल में एक मरतबा जुलूस निकालें, हाय हुल्ला काटें, और क्या है लोगों को परेशान करें और गलियों में जाम लगा दें। क्या ये नबी तो ऐसे थे, नबी कहते हैं अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कि मुसलमान वो है कि जिसकी ज़बान से, जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। ये नबी की तालीम है। और नबी ने ये कहा कि मुसलमान वो है जो रास्तों से तकलीफ़ दे चीज़ों को हटा दे, तकलीफ़ दे चीज़ को हटा देना ये ईमान का हिस्सा है, ये सदक़े का सवाब रखता है। तो मोमिन जो होता है वो किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाता है। आप जुलूस निकाल रहे हैं, आप क्या है गलियों को जाम कर रहे हैं, आप रोडों को जाम कर रहे हैं, कितने लोगों को तकलीफ़ होती होगी, कितने लोग क्या है इससे मुतासर होते होंगे। ये नबी की सीरत नहीं है, ये नबी का तरीक़ा नहीं है, ये नबी की तालीम नहीं है। और फिर ये जो चीज़ आप लेकर आए हैं ना तो सहाबा की ज़िंदगी में थी ना ताबईन की ज़िंदगी में थी। अगर खुदा की कसम खाकर कह रहा हूँ, जुलूस निकालना अगर क्या है 12 रबीउल अव्वल के महीने में क्या है नबी की विलादत के दिन जुलूस निकालना या खुशी मनाना कोई सवाब का काम होता तो मेरे नबी ज़रूर हुक्म करते, भाई जब भी रबीउल अव्वल का महीना आए तो तुम खुशी मनाना। या सहाबा इस काम को ज़रूर करते, क्योंकि सहाबा ने कभी पूरी ज़िंदगी ऐसा कोई काम नहीं किया है।
अब दूसरा मैं पॉजिटिव वो मैं आता हूँ। चलो अगर आपकी बात हम मान लें, हम मान लेते हैं चलो आप मोहब्बत करने वाले हैं, और क्योंकि इस पर लोग दलील देते हैं भाई हम जुलूस निकालेंगे तो काफिरों को पता लगेगा भाई इतने मुसलमान यहाँ पर हैं, अपनी शान व शौकत का मुजाहरा होगा, तो फिर 12 रबीउल अव्वल के दिन क्यों, वो तो कभी भी निकाल दो, ईद के दिन निकालो, सारे लोग इकट्ठा हो जाएंगे। कुछ लोगों से बात करी भाई आप जुलूस क्यों निकालते हैं, बोले हाँ जुलूस साबित तो नहीं है सहाबा से कुरान से हदीस साबित तो नहीं, लेकिन हम इसलिए निकालते हैं ताकि मुसलमानों की शान व शौकत का मुजाहरा हो। शान व शौकत का मुजाहरा ऐसे होगा, मैं कहता हूँ 5 वक्त की नमाज़ पढ़ना शुरू कर दो और हर वक्त हर मुसलमान तय कर ले चेहरे पे दाढ़ी रखेंगे, टोपी लगाएंगे, टोपी सर से नहीं उतारेंगे, आपकी शान व शौकत का मुजाहरा होगा। आज जुमे में इतना मजमा है, सारे मुसलमान तय कर लें 5 वक्त की नमाज़ पढ़ेंगे, हर मस्जिद फुल हो जाएगी, गलियों में नमाज़ पढ़ी जाने लगेंगी, रोड पर नमाज़ पढ़ी जाने लगेंगी, आपकी शान व शौकत का मुजाहरा होगा। साल में एक बार तो क्या होगा, ये तो ऐसा हो गया कि मतलब अपने अपनी बात को साबित करने के लिए आप क्या उल्टी सीधी दलीलें दे रहे हैं। और चलो मान लें आपकी बात दुरुस्त है, एक सीढ़ी नीचे और उतर आया, तो भाई आप विलादत जिस दिन थी उस दिन खुशी मनाते, जिस दिन नबी की वफ़ात है उस दिन खुशी क्यों मना रहे हैं, ये आप ज़रा गौर करें, शैतान ने आपको कहाँ लगा दिया है। 12 वफ़ात मशहूर है, 12 विलादत तो मशहूर नहीं है भाई, बोलें 12 वफ़ात मशहूर है, तो नबी की वफ़ात के दिन आप खुशी मना रहे हैं, नबी की वफ़ात पर खुशी शैतान को हुई थी, सहाबा तो गमगीन थे, आप क्या कर रहे हैं। गैर इरादी तौर पर, गैर इख्तियारी तौर पर, आपको पता भी नहीं है कितना बड़ा गुनाह आपसे हो रहा है। चलो आपकी बात मान लें, आप नबी की मोहब्बत में जुलूस निकालते हैं, तो भाई 9 को निकालो, 8 को निकालो, 2 को निकालो, जिस दिन नबी की वफ़ात हुई है और वफ़ात के बारे में मशहूर हैं और हम बचपन से सुनते चले आए हैं और तारीख में लिखा हुआ है कि आपकी वफ़ात 12 को हुई है, यही मशहूर कौल है, विलादत का क्या है मजबूत कौल 9 तारीख का है, लेकिन 9 तारीख में आपको किसी ने नहीं बताया कि आप 9 तारीख में जुलूस निकालते हैं, 9 तारीख में आप क्या है खुशी मनाते हैं, ये कितनी बड़ी भूल आपसे हो रही है, कितनी बड़ी गलती आपसे हो रही है। एक गैर इरादी तौर पर, गैर इख्तियारी तौर पर आप नबी के दुश्मन वाला काम कर रहे हैं, जो काम नबी के दुश्मन ने किया था। नबी की विलादत, नबी की वफ़ात पर पूरे मदीने के अंदर कोहराम मचा हुआ था, हज़रत उमर जैसा इंसान अपने होश खो बैठा था, हज़रत उमर ये कहने लगे तलवार निकाल कर कि अगर कोई शख्स ये कहेगा कि मोहम्मद दुनिया से रुखसत हो गए मैं उसकी गर्दन उतार दूंगा। हज़रत अली कोने में बैठे हुए हैं ऐसे जैसे कोमा में चले गए, हज़रत उस्मान गमगीन है, और इस तरीके से सहाबा की हालत है, हज़रत फ़ातिमा और जितने भी सहाबा हैं गमगीन हैं और बड़े परेशान हैं, सहाबा के होश बाखता थे, लेकिन शैतान खुश हो रहा था, शैतान खुश हो रहा था 12 वफ़ात के दिन, शैतान खुश हो रहा था। तो आप क्या हैं शैतान वाला काम कर रहे हैं, आप रहमान वाला काम नहीं कर रहे हैं, आप सहाबा वाला काम। अगर आपकी बात मान ली जाए, चलो जी आप मोहब्बत में जुलूस निकालते हो, भाई 9 को क्यों नहीं निकालते, 8 को क्यों नहीं निकालते, जिसके बारे में मुअर्रिखीन ने लिखा है जो वफ़ात की तारीख है उस दिन आप जुलूस निकाल लें, तो भाई ज़रा इस मसले पर गौर करें, इस मसले को सोचें। फिर अब देखिए लोगों ने क्या किया, जब ये एतराज़ हुआ कि भाई आप जुलूस क्यों निकालते हैं, और अगर चलो निकालते ही हैं तो 9 को निकालें, तो अब उन्होंने उसका नाम ही चेंज कर दिया। अभी 10-5 साल से एक नई अपडेट आई है, ईद मिलादुन नबी, इस्लाम में तीसरी ईद ले आए, जब 12 वफ़ात पर फंस गए ना, चारों तरफ से घेर लिए गए, तो कह लेंगे अब क्या करें भाई, क्या करें क्या करें क्या करें, उन्होंने एक नई अपडेट लेकर आए कि ईद मिलादुन नबी, नबी की विलादत की ईद, जबकि खुद नबी की ज़बान, नबी की ज़बान से ये निकल रहा है कि हर कौम के लिए ईद होती है, हर कौम के लिए खुशी का दिन होता है, अल्लाह ने हमें भी 2 खुशी के दिन दिए हैं, एक ईद उल फितर और एक ईद उल अज़हा, तीसरी कोई चीज़ नबी ने इरशाद नहीं फरमाई। नबी ने कहा कि 2 ईदें हैं इस्लाम में, तीसरी कोई ईद नहीं है, तीसरी ईद का कोई तसव्वुर नहीं है। इस 1400 साल क्या है इस इस्लामी तारीख में नबी अलैहिस्सलाम की वफ़ात से लेकर अब तक कोई मुअर्रिख ऐसा नहीं गुजरा है, कोई मुहद्दिस ऐसा नहीं गुजरा है जो तीसरी ईद लेकर आए। जब 12 वफ़ात के मसले फंस गए कि भैया 12 वफ़ात, 12 वफ़ात, वफ़ात वाले दिन खुशी कैसी, अगर खुशी मनानी, हालांकि खुशी और गमी इस्लाम का वतीरा नहीं है, असल तो नबी की इताअत है, नबी की सुन्नतों पर अमल है, जब इनको घेरा, इनको फांसा, तो कहेंगे अच्छा जी नई अपडेट ले आए, कह लें ईद मिलादुन्नबी, लो जी वे क्या करोगे, अब इनसे पूछे भाई तीसरी ईद कहाँ से आ गई, ईदें तो 2 थी, ये तीसरी ईद कहाँ से नई अपडेट आ गई। तो कहने का मतलब ये है कि ये काम ऐसे हैं जिससे कि मारे घुटना फूटे सर, घुटना मारे लेकिन सर फूट रहा है, ऐसा होगा भाई, घुटना मारे घुटना ही फूटेगा, लेकिन ये ऐसा ही कर रहे हैं, घुटना मार रहे हैं सर फूटा रहे फोड़ रहे हैं। तो भैया ऐसा काम ना करें, काम वो हैं जो सहाबा ने किया है, सहाबा ने नबी की मोहब्बत का ये हक़ अदा किया है कि नबी की इताअत की है,
नबी की सुन्नतों को अप्लाई किया है, नबी की सुन्नतों को अपनी ज़िंदगी में लागू किया है, नमाज़ें पढ़ी हैं, कुरान की तिलावत की है, अखलाक का मुजाहरा किया है, ये सारे काम सहाबा ने किए हैं। अल्लाह ताला मुझे भी तमाम हाज़रीन को अमल की तौफीक अता फरमाए और नबी से मोहब्बत का जो तरीक़ा है, जो तरीक़ा सहाबा ने इख्तियार किया था, वही तरीक़ा हमें क्या है अमल में लाने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।